हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम सिंगर का गैस गीजर बनाएंगे। पानी गर्म नहीं आ रहा है, कस्टमर का कहना है। और यहाँ पे कोई टेक्नीशियन पहले आया था तो इसको टिप मारा है। तो पहले हम नॉब निकाल लेते हैं, देखते हैं क्या परेशानी है इसमें। तो नॉब निकाल लेते हैं। स्क्रू हमने खोल रखा है तो इसको बॉडी को ऊपर करेंगे। तो देखिए प्रॉब्लम है इसमें। प्रॉब्लम तो कुछ नहीं दिख रहा है आप लोगों को। एक बार पानी चालू करके देखते हैं वापिस। चालू नहीं हुआ है। अच्छा, ये अभी निकल गया। ठीक है, इसको लगाते हैं वापस, फिर चेक करते हैं। तो फिर सेंसर का एक निकल गया है लीड। सेंसर को फिर से कनेक्ट करते हैं। ठीक है, कनेक्ट कर रहे हैं हम। कनेक्ट हो गया है। फिर दोबारा हम चालू करेंगे, देखते हैं। चालू होगा गैस गीजर। हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पे देखिए आग लग गई है। ऐसा ढीला रहेगा, इसकी वजह से सेंसर काम नहीं कर रहा था। ठीक है, काम हो गया। थैंक यू।